सो गाइस, आज का हमारा स्पेशल है बहुत बढ़िया से घर के बने हुए गार्लिक नान, जो कि आज हमने स्पेशली बोल के घर पर बनवाए हैं। और देखो, ये हमारी दाल मखनी और ये बढ़िया से राइस है, प्लस में कटिंग में हमने बढ़िया सी प्याज ली है। तो फ्रेंड्स को टेस्ट करते हैं और आप बताओ टेस्ट कैसा है फ्रेंड्स। तो ये बढ़िया सा बाइट बनाते हैं, ये वाला। ये देखो गार्लिक नान, और ये हमारा गया। तो उसको टेस्ट करते हैं। बहुत बढ़िया।